दोस्तों, कृष्णा होम क्लिनिक में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे वैसे लोगों के बारे में जिन्हें बहुत ज़्यादा खाँसी होती रहती है। उनमें देखने को मिलती है कि लगातार बहुत समय तक वो खाँसी करते रहते हैं। तो होम्योपैथी में कौन-सी मेडिसिन्स का उपयोग करना चाहिए? अगर हम होम्योपैथी मेडिसिन की बात करें तो मेफाइटिस बहुत अच्छी मेडिसिन है जिसका हम उपयोग इसके लिए कर सकते हैं। साथ-साथ में इपिका मेडिसिन भी बहुत अच्छी काम करती है। तो इन दोनों मेडिसिन का हम उपयोग कर सकते हैं यदि आपको बहुत ज़्यादा खाँसी हो रही है और वैसा खाँसी जिसमें लगातार आपको खाँसी आ रही है, जिसके कारण से बहुत ज़्यादा आपको प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप इन मेडिसिन्स को यूज़ कर सकते हैं। धन्यवाद।